नमस्कार। हम डॉक्टर अमृत कुमार यादव। आइए एगो नया रोग के बारे में किछु जानकारी देब। रोग के नाम छी इन्फ्लुएंजा, जकरा अपना सब नॉर्मल भाषा में सर्दी बुखार जे कहै छियै। ठंडी मौसम में प्राय कऽ बहुत आदमी के जे होइ छै। इन्फ्लुएंजा एगो वायरल रोग छै, जेकर अवधि लगभग आदमी के शरीर में 5 से 7 दिन तक ले रहे छै, अगर ई जटिल नहीं भऽ गेलै तब। अगर जटिल भऽ गेलै कोनो कारणवश कोनो आदमी के रोग प्रतिरोधक क्षमता बेसी नहीं छै, वा बहुत कमजोर छै, ओहि आदमी सब में बेसियो हो सके। नहीं तो प्राय कऽ 5 से 7 दिन में आके शरीर अपन रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा कऽ ई रोग के अहाँके सबसाइड कऽ दै छी, वा रोग ठीक भऽ जाइ छै कहल। एहि रोग के लक्षण सब की छै? प्राय कऽ ई रोग ठंडी मौसम में होइ छै। लक्षण सब में अहाँ कहबै तो अचानक बहुत ज़्यादा बुखार आनाइ, रात का बहुत ज़्यादा शरीर से पसीना निकलनाइ, देह थरथरानाइ, गर्दन बैठ जानाइ, अहाँके खोकाबाजी में मत्था दुखानाइ, खाना के कोनो रुचि नहीं होनाइ, शरीर एकदम कमजोर भऽ जानाइ, ई सब किछु लक्षण सब छै। तो अहाँके ई रोग केना कऽ सरै छै, एहि रोग के नहीं सर लागी की कर सकै छी ताहिके बारे में बोल छी। ई रोग एयर ड्रॉपलेट्स कह के कहै छै, यानी कि हवे के माध्यम से राखू। अपना सब जे बजे छी, हम अहाँ बजे छी, तो बाजे बाजी में किछु न किछु मात्रा में थूक तो निकलित रहे छै। उहे हवा के माध्यम से अहाँके प्लस मान लिया कोनो आदमी के ई समस्या छै, उ कोनो चीज प्रयोग कयने छै, रुमाल वा गमछा वा कोनो तकिया पर सुतल रहे, आ वही जाके अहाँ बैठली वा उ सामान सब प्रयोग कैली, अहाँके ई रोग वैसे सहि सके। तै के रोग के अहाँके नहीं सरे ताहिके लागि यहाँ की प्रिकॉशन ल सकै छी, माने की अहाँके स्टेप्स ल सकै छी ताहिसँ ई रोग नहीं सरे। सबसे पहिने अगर घर के कोनो आदमी के ई समस्या भऽ गेल छै, तो वही आदमी के यूज कैल गमछा होय वा तकिया होय वा जाजिम होय, वा कोनो गिलास में पानी पी रहा है तो गिलास ओहि में दोसर आदमी, घर के दोसर मेम्बर नहीं वो चीज से प्रयोग करे, से ख्याल रखे पड़े। घर के वही मेम्बर के मास्क पहना लाई कह पड़े, अगर पॉसिबल है तो घर के दोसरो मेम्बर सबके मास्क पहना पड़े। नहीं तो ये एकदम हाईली कंटेजियस, यानी कि बहुत जल्दी सरा वाला रोग भेला के कारण से एक कोई के समस्या से घर में सब के भऽ सके कि घर में 2-4 कोई के इम्यूनिटी बढ़िया है, यंग है, जवान है, तो ओकरा सबके समस्या नहीं होते। लेकिन अगर वही घर में कोनो बूढ़ आदमी से वा कोनो बच्चा है, ओकरा भऽ गेल, तो ओकरा बच्चा सब में या बूढ़ सब में उनका सबके इम्यूनिटी बहुत कम रहे, उनका सबके समस्या बेसी भऽ सकी, बा वही बूढ़ आदमी के दोसर कोनो बीमारी सब है, तो वो बीमारी के आरो जटिल बना सके। ताहिके लागि कम से कम दोसरों के समस्या नहीं वैसे समझ कर अपने मास्क पहना पड़े। ताहिपर से बाहर जाए बाजी में बाहर के से हाथ मिलाबे छै, अहाँ नहीं जाने ओकरा बुखार फैल कि नहीं फैल, ताहि दुआरे सके सब हाथ नहीं मिलाबे। अगर हाथ मिलाबे पड़े तो सैनिटाइजर लगा, सैनिटाइज करके वा साबुन पानी से हाथ धोके। अगर जाने के वही आदमी के बुखार उखार लगी रही तो प्राय सब दो हाथ नहीं मिलावे के, वा वही आदमी के रहती वही गेला जाए से पहले मास्क पहनक। वही आदमी से आगे सजेस्ट कर पड़े जे अहाँ मास्क पहनो, ताकि दूसरो आदमी के समस्या नहीं ई सब भेले किछु स्टेप्स अहाँ सब ल सकै छी, जैसे ई रोग के रोकथाम भऽ सके। आब बुझे छी कि अगर रोग भइए गेलै मेनली, तो की चीज सब कर सकै छी, की औषधि खा सकै छी जैसे ये रोग ठीक हो। सबसे पहले की बुझे पड़ले कि वायरल रोग है, एक अवधि 5 से 7 दिन है। 5 से 7 दिन ये रोग रहते मिनिमम, बेसी भऽ सके लेकिन मिनिमम 5 से 7 दिन रहते ये रोग। अहाँके ओहि समय में वायरल रोग भेला के कारण से एंटीबायोटिक तुरंते खा नहीं लेबे पड़े। एंटीबायोटिक के कोनो खास रोल नहीं होइ छै वायरल रोग पर, कियाकि एंटीबायोटिक तो नामे एंटीबायोटिक है, यानी कि बैक्टीरिया पर काम करती। ई वायरल रोग वो एंटीबायोटिक खा के कोनो फायदे नहीं है। एंटीबायोटिक कभी खाए पड़े छै जब भी कोनो एकदम इम्यूनिटी कम भेल आदमी के शरीर में, अगर ई वायरल रोग भऽ गेला पर इम्यूनिटी बहुत कम है, आ बैक्टीरिया सेहो ओहि समय में अहाँके हावी भऽ गेल शरीर पर, तभी अहाँके एंटीबायोटिक चाहिए। वो अहाँके रगत के परीक्षा कैला पर बुझल जाइ छै। अब प्राय कऽ वायरल रोग में सूखा खोखी में, लेकिन अगर बैक्टीरियल कोनो समस्या है तो अहाँके खखार उखार रहते सेहो एक किसिम से क्लिनिकली अहाँके छुट्टी आबऽ सकै छै। दोसर भेलै जे अहाँके
नॉर्मल पैरासिटामोल अहाँ खा सकै छी दिन में 3 बाजी दोसर कथु नहीं खाइके छै पैरासिटामोल दिन में 3 बाजी खा सकै छी तैसे की हेतै जे अहाँके जे बोखार लागल छै से बोखारो कम होते आ शरीर में जे कमजोरी छै ताहिके लेल अहाँके खाना साना खाइके छै खाना के रुचि नहीं रहते तैयो अहाँके खाना खाइके छै पैरासिटामोल शरीर में किछु ताकत देते लेकिन खाना जब ये खबे तभी शरीर में ताकत आ दोसर बात पानी बेसी पिए के छै पानी के खपत बेसी करे के छै अहाँके दिन में कम से कम 2 से 3 लीटर पानी पिए के छै 3 लीटर राखू वो 3 लीटर में 1 लीटर जीवन जल में मिक्स कर पी सकै छी नहीं पीबे करू से पीला पर बढ़िया है कैला कि अहाँके पसीना ओते रात में अहाँके पसीना जा रहा है वही पसीना से अहाँके शरीर से मात्र पानी मात्र नहीं जा रहा है पानी के साथ साथ अहाँके शरीर में एकदम इम्पोर्टेंट नून जो होइ से नूनो निकले अब वो अहाँके शरीर के वापस देवे पड़ले तो केना के देवे तो वही जीवन जल में रहे तो 1 लीटर के जीवन जल बनाओ वही जीवन जल के माध्यम से नून सप्लीमेंट शरीर में कर सकिन्छ दोसर अहाँके अगर कोनो ई समस्या 5 से 7 दिन में नहीं ठीक भेल जटिल होइत गेलै खार आबऽ लगलै तो डॉक्टर ल जाए पड़ले अस्पताल में जाए पड़ले आ डॉक्टर साहब जेना अहाँके जे टेस्ट सब कराबऽ कहते से टेस्ट सब कराबऽ पड़ले आ हुनकर प्रिस्क्रिप्शन अनुसार जे औषधि सब देते से औषधि सब खाए पड़ले आशा करै छी आइ के वीडियो से अहाँ सब इन्फ्लुएंजा रोग की छै आ केना के सरै छै एहि के केना के रोकथाम कयल जा सकै भऽ गेलै तऽ की औषधि प्रयोग करऽ के छै तुरंत एंटीबायोटिक नहीं खा लेबऽ के छै बारे में जानकारी पहिने हत आई चीज सब ई जानकारी सब अपन निजी जीवन में से उतारबे से हमर आशा छै अते कहैत हम ई वीडियो अंत करऽ चाहै छी नमस्कार।